अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं भाई अजमल शाह तुसा देखते पे अजमल टीवी हासिलपुर। माशाल्लाह जनाब थोड़े टाइम बाद जनाब पट्ठा माशाल्लाह लैके आया एक पार्टी से जनाब पट्ठा पूरियां करनियां उन्होंने जनाब 45 पट्ठा दीजिए ना अल्हम्दुलिल्लाह पूरी हो गए। तो भाइयों में 5 पट्ठा चेक करा रहे हैं बिल्कुल जनाब 1 घंटा पहले माल माशाल्लाह आया है। तो मैं क्या भाइयों में चेक करा दे मैं चंगे जानवर लैन देन माशाल्लाह शौक वाले नस्ली। बाकी मज़ा हमसी दोनों जानवर ही वेखते और रेट ही वेखते जनाब। 2 दंद पाठे माशाल्लाह चिट्टे तालदी खट्टी मक्खी चीनी अल्लाह के हुक्म नाल जनाब इन्हें पट्ठा दे काम करो। अल्लाह के हुक्म नाल एक ब्रीडर A+ क्वालिटी दे रखो होवे और जनाब इन्हें पट्ठा की ब्रीड लवो इंशाल्लाह थोड़ी हर पट शौक पूरा करती। 2 दंद होइयां खलोते हैं क्रॉस होने के काबिल विच कोई क्रॉस होइयां भी हैं लेकिन मैं जनाब तुहानू गारंटी नहीं देना क्योंकि मैं जनाब अपने हथे नहीं कराइया। बाकी माशाल्लाह पट्ठा कदावर हैं कद वालियां और नस्ली चंगिया बकरियां के बच्चे हैं माशाल्लाह चंगिया बकरियां के जानवर हैं सारियां 2 दंद और शौक वालियां पट्ठा हैं मेरा भाई माशाल्लाह। ये चेक करो इस साइज पट्ठा 10 15 20 25 30 100 ताई भी चाहिए जनाब अजमल गोट फार्म तो तुम जनाब मिल सी। बाकी आप लै ताज़ा माल हमने 10 15 20 आया जनाब सेल की रखे वो जनाब रंदा अपना फ्रैश काम है माशाल्लाह। ये 2 नंबर से आ गई पट्ठ 3 नंबर से चेक करो सारियां कद्दां वालियां इन्हां च कोई ऐसी नहीं जी माठी होवे सारियां माशाल्लाह कद्दां वालियां शौक वालियां चंगियां ते वड्डियां। सिर्फ इन्हां दे जनाब 4-5 महीने काम करो इंशाल्लाह इन्हें जो बच्चे देने शुरू हो गए अल्लाह के हुक्म नाल फिर जनाब तुहानू किसी काम करने की जरूरत कोई नहीं। इन्हां दी ब्रीड लाई रखो मां दी रखी जाओ बकरे सेल की जाओ अल्लाह रोज़गार देना जनाब बरकत बमदी है। बाकी जिस तरह जनाब आजकल महंगाई है ये जानवर रखने जरूरी हैं 5-10 जानवर खलोते होंगे जनाब तो ये यानी कि इंसान का बड़ा सहारा बन जाते हैं। ये नबी पाक की सुन्नत इस चीज़ बरकत माशाल्लाह बहुत ज़्यादा है। इस काम को करना चाहिए ज़्यादा नहीं कर सकते 2 4 5 6 जरूर तुसी रखो इंशाल्लाह थोड़ी हर तरह की परेशानी अल्लाह के हुक्म नाल दूर हो जैसी। ये ऐसी चीज़ है माशाल्लाह ये मैं दोनों लवो किसी को लवो लेकिन बकरियों का शौक रखो ज़रूर क्योंकि ये माशाल्लाह इन्हें फ़ायदा ही फ़ायदा है। ये माशाल्लाह नक नकौड़े लिए 2 दंद पट्ठन में हर जानवर के मुँह पर तसली ना चेक करे ना बाकी कोई नोक साहब हो मेरी गारंटी हो सी जनाब थोड़े घर जाते वापस हो सन माशाल्लाह शौक वाले जानवर नस्ली जानवर। तो कीमत तो है ना इन्हों जनाब को नहीं वजन दे कीमत यकीन मनो वजन के रेट नाल अगर फी बकरी 15 किलो या 17 किलो गोश्त भी करे ना फिर भी जनाब तुम 40-45 हज़ार दी यानी वजन के हिसाब नाल। बाकी जनाब तो अजमल गोट फार्म के मुनासिब कीमत जानवर देना बिरावान शौक वाले ब्रीडर रही सो वो तो अलहदा मिल जैसी फिलहाल 5 पट्ठा चेक करा रही हैं शौक वाले चिट्टे तालदियाँ चिट्टियाँ अखी दी और नस्ली जानवर जनाब। आर्डर जनाब अपना बुक करो नंबर स्क्रीन से चाह रही है। बाकी रेट दस जनाब बिल्कुल मुनासिब बिराव वाला रेट जनाब 5 पट्ठे तो 35-35 हज़ार जनाब मुनासिब करके दे 35-35 हज़ार जो भाई लमना चाहता नंबर स्क्रीन से कॉल नंबर भी है व्हाट्सएप भी इससे रब्ता करो।